हाय, दिस इज़ अजय फ्रॉम मेकिंग सोलो बाइकर इंडिया। तो आज मैं एक छोटी सी अपनी शॉर्ट ट्रिप पे जा रहा हूँ जो दिल्ली से मुरथल है। तो आइए आपको साथ लेके चलता हूँ और देखते हैं फिर क्या मज़ा लेते हैं। आज जैसा कि आप देख सकते हैं अभी मेरी मुरथल की जो राइड है वो चालू हो चुकी है। तो देखते हैं कहाँ तक आगे जाता है। हाँ, तो अभी मैं पहुँच गया हूँ मुकरबा चौक के पास। सामने आप वो कूड़ों का ढेर देख सकते हैं। तो एक्चुअली मुकरबा चौक की पहचान ही कूड़े के ढेर से है। ये लोगों को ऐसे पहाड़ लगते हैं पर ये कूड़े का ढेर। तो अभी मैं जा रहा हूँ मुरथल। सोचा था कज़ेपुर और किसी से राइड कर लिया। तो आइए अभी आपको लेके चलता हूँ। मुझे लग रहा है कि बारिश होने वाली है क्योंकि आप बादल देख सकते हो और बहुत ज़्यादा बादल। वैसे शॉर्ट राइड का भी अपना अलग मजा है। अगर आप लॉन्ग राइड पे नहीं जा सकते तो शॉर्ट राइड एक तो काफ़ी कम टाइम में हो जाती है और आप अपने घर आराम से आ सकते हो। ज़्यादा टेंशनबाजी नहीं होती, ना ज़्यादा सामान उठाना होता है, ना ज़्यादा आपको कपड़े कैरी करने होते हैं। बस मैं अपनी जीन्स पैंट करी शर्ट पहनने के बाद सीधा निकलती है।
तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये बड़ी ब्यूटीफुल जगह है नियर सोनीपत। तो मैं अकेले ही आया था और सोच रही राइड हो जाएगी दिल्ली से, क्योंकि दिल्ली के आसपास इतनी खूबसूरत जगह मिलती नहीं है। तो ये मेरी बाइक है, बहुत किस्मत वालों को ऐसी जगह मिलती है। और लोगों के मैं दिखा सकता हूँ, जैसे लोगों के वहाँ घर भी बने हुए हैं। देखिए अगर आप देखोगे ना तो लोगों के वहाँ घर बने हुए हैं, वहाँ पे वो ट्यूबवेल है नहाने के लिए। और वो अंकल देखो वॉक पे जा रहे हैं, मेरे से काफ़ी दूर है। बट ऐसी जगह यार, काश हमारी भी ऐसी कोई ज़मीन होती और हम यहाँ पे ऐसे घूम रहे होते। कई बार जब मेरा मूड करता है आसपास की राइड करने का और ऐसी जगह देखने का, तो मैं यहाँ पे आ जाता हूँ घूमने के लिए। ऐसी जगह बड़ी किस्मत से मिलती है। तो देख सकते हैं, मुझे पता नहीं है किस चीज़ की खेती हो रही है यहाँ पे, बट लग रहा है कुछ उगाया हुआ है। मेरे ख्याल से धान है, पता नहीं क्या है। और मैं आ चुका हूँ इस बहुत बेहतरीन जगह पे, देख सकते हैं जैसे आप। और ये रही मेरी बाइक। खैर मैं वो गांव के ट्यूबवेल दिखाऊं तो वो कुछ इस तरह के होते हैं। सामने वो ट्यूबवेल है, इसमें आप नहा भी सकते हो और यहाँ से ही खेतों में पानी आया करता है। अगर मैं आपको दिखाऊं तो यहीं से खेतों में पानी जाया करता है। वहाँ देखो किसी की बैठने की जगह भी है, खूबसूरत जगह है। चारपाई बिछा रखी है वहाँ पे, वहाँ पर भी आप बैठ सकते हैं। देखो कितनी बढ़िया जगह है। आइए मैं आपको अब गांव की तरफ लेके चलता हूँ। ये है वो ट्यूबवेल जहाँ से पानी निकाला जाता है। थोड़ा सा ट्राई करा जाए और इसीलिए ज़रा मैं कच्चे रास्ते पे निकल रहा हूँ।
ऐसी जगहों पे बाइक चलाने का अलग ही मज़ा है, क्योंकि एक तो सरफेस इतना बढ़िया होता है, डर भी लगता है बट फाइनली मज़ा आता है। देखिए यहाँ पे